أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى صدق الله العظيم. یہ سورہ طہٰ کا آخری رکوع تھا, جیسا کہ کل عرض کیا تھا. اس سے پہلے اگلی والی جو آیت تھی, آج جو رکوع پڑھا اس سے اوپر والی, اس میں ایک دو باتیں جو رہ گئی تھی. وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِن بِآيَاتِ رَبِّهِ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى. اور اسی طرح ہم سزا دیتے ہیں من اسرف, جو اسراف کرتا ہے دنیا کے اندر میں, فضول خرچی کرتا ہے. وَلَمْ يُؤْمِن بِآيَاتِ رَبِّهِ, اور اپنے پروردگار کی آیتوں کے اوپر میں ایمان نہیں لاتا. اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انسان کا ذکر کیا تھا کہ جو دنیا کے اندر میں دیکھتا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو آخرت کے اندر میں اندھا اٹھایا تھا. اس کے بعد میں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت بیان فرمائی کہ جو بھی ہماری آیتوں کے ساتھ میں یہ معاملہ کرے گا تو ہم بھی میدان حشر میں اور قیامت کے دن ایسا ہی اس کے ساتھ میں معاملہ کریں گے. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى, اور آخرت کا عذاب بہت زیادہ سخت ہے اور بہت زیادہ باقی رہنے والا ہے. أَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي النُّهَى. اس میں ایک بات بیان کرنا باقی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر میں یہ بیان فرمایا کہ اللہ کے وجود پر, اللہ کی ذات پر اور اللہ کی صفات پر دلالت کرنے والی دنیا کی ساری چیزیں ہیں. اس کے اندر میں یہ لوگ غور و فکر نہیں کرتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بغیر ستون کے آسمان کیسے بنایا, زمین کو کیسے اللہ تعالیٰ نے بچھونا کی طرح بچھویا, پہاڑوں کو کیسے گھڑا, بادلوں کو کیسے زمین اور آسمان کے بیچ کے اندر میں رکھا. اس کے ساتھ ساتھ اگلی امتوں پر اللہ کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے جو عذاب آئے, اور اگلی امتیں جو ہلاک اور برباد ہو گئی, اور جن کے کھنڈیرات اور جن کے ویران گھر وہ دیکھتے ہیں. مکہ مکرمہ سے جب ملک شام کی تجارت کے لیے جب جاتے تھے تو بیچ کے اندر میں یہ سارا علاقہ پڑتا ہے, قوم عاد کا, قوم ثمود کا, قوم لوط کا, جہاں جہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نافرمان قوموں کو جو ہلاک اور برباد کیا تھا, پانی کے عذاب کے ذریعہ سے, ہوا کے عذاب کے ذریعہ سے, فرشتے نے آ کر کے چیخ ماری اس کے ذریعہ سے, زلزلے کے ذریعہ سے, یہ ساری چیزیں ان کے راستے کے اندر میں پڑتی تھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ مکہ کے مشرکین اور کفار کو دوسرے انداز کے اندر میں بیان فرماتے ہیں کہ نعوذ باللہ مان لو کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم
सच्चे नबी नहीं है, नाऊज़ु बिल्लाह, और नाऊज़ु बिल्लाह ये झूठे हैं और ये झूठ बोल रहे हैं, तो कम से कम जिन बस्तियों से तुम गुजरते हो, जिन रास्तों से तुम गुजरते हो, उन बस्तियों के ऊपर पास में भी अल्लाह ने बहुत से अम्बिया अलैहिस्सलाम को भेजा था, और उनकी बात के न मानने पर अल्लाह ने उनके ऊपर में अजाब डाला था, अजाब नाजिल किया था। कम अज कम इससे तो नसीहत पकड़ें। अफलम यहदी लहुम, क्या इनको ये समझ में नहीं आता उनको, कम अहलकना कबलहुम मिनल कुरून, इनसे पहले कितनी जमातों को और कितनी बस्तियों को हमने हलाक कर दिए। यमसू नफी मसाकिनिहिम, ये मक्का के मुशरिकीन और कुफार तिजारत के लिए जब निकलते हैं मक्का मुकर्रमा से मुल्क शाम की तरफ, यमसू नफी मसाकिनिहिम, तो उनके घरों के पास से गुजरते हैं। इन नफी ज़ालिका लआयातिन लिउलिन्नुहा, इन बस्तियों को उजाड़ देना और उनके घरों को वैरान कर देना, ये सब कुछ अक्ल वालों के लिए इसके अंदर में बहुत बड़ी निशानियाँ हैं। इस आयत की तफसीर के अंदर में उलमाए किराम ने ये जो आयत बयान फरमाई, कम अहलकना कबलहुम मिनल कुरून, कम अहलकना, कितना ही हमने हलाक कर दिया, कबलहुम उनसे पहले, मिनल कुरून लोगों को, जमानों को, यानी जमाने वालों को, बस्तियों को, जमातों को, कौमों को, कितनी कौमों को हलाक और बर्बाद कर दिया। सूरह ताहा के अंदर में ज़्यादातर किस्सा जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ही का गुजरा है, फिर आखिर के अंदर में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा गुजरा। इन किस्सों के ज़रिया से अल्लाह तबारक व ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हैं कि देखें, ये मक्का के मुशरिकीन और कुफ्फार तुम्हारा मजाक उड़ाते, इस्तेज़ा करते हैं, ठट्ठा उड़ाते हैं, इसमें घबराने की बात नहीं है। इससे पहले भी जितने भी अम्बिया अलैहिस्सलाम दुनिया के अंदर में आए थे, तो उनकी नाफरमान कौम ने उनका इस्तेज़ा, मजाक और ठट्ठा उड़ाया था, और उनको अल्लाह तबारक व ताला ने हलाक और बर्बाद कर दिया था। कम अहलकना कबलहुम मिनल कुरून, उनसे पहले बहुत सी कौमों को, बहुत सी बस्तियों को हमने हलाक कर दिया। इसके मातहत उलमाए किराम ने और मुफस्सिरीन ने कारून का किस्सा जिक्र फरमाया है, अगली उम्मतों के अंदर में अगली उम्मतों को भी हलाक और बर्बाद किया। और कारून ये तो मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने ही के अंदर में था, इसका किस्सा भी उलमा और मुफस्सिरीन ने यहाँ पर जिक्र फरमाया है कि इन कारून काना मिन कौमी मूसा, बेशक कारून ये मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था। फबगा अलैहिम, तो जुल्म किया लोगों के ऊपर में। व आतैनाहु मिनल कुनूज, पर हमने उनको उसको खजाने दे रखे थे। कारून मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने ही के अंदर में था। मिन कौमी मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था। तो बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि कारून का और मूसा अलैहिस्सलाम का कोई रिश्ता नहीं था, यानी ख़ानदान का कोई रिश्ता नहीं था, बनी इसराइल में से था, जैसा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में से थे, ये कारून भी बनी इसराइल में से था। लेकिन दूसरे मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था, इसके कारून का बाप और मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद दोनों सगे भाई होते थे, यानी चचाजाद भाई था मूसा अलैहिस्सलाम का। जाहिर के अंदर में अपने आप को ईमान वाला बताता था कि मैं अल्लाह पर ईमान रखता हूँ और मूसा को मैं मानता हूँ, हारून को मैं मानता हूँ, लेकिन जैसा कि अभी अर्ज़ किया कि हारून अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम दोनों भाई थे, और बयक वक्त एक ही वक्त के अंदर में एक घर के अंदर में दो दो नबी थे, और ये चचाजाद भाई था, इसके यहाँ नबूवत नहीं आई। तो इसने कोशिश की कि जिस तरीके से हारून और मूसा की इज्जत है, तो मैं दुनिया कमा करके और माल कमा करके मैं इज्जत हासिल करूँ। इसने फिरौन के दरबार के अंदर में कुर्ब हासिल किया, और फिर वहीं रह करके उसने माल कमाना शुरू किया, और उसके पास में बहुत ही ज़्यादा माल आ गया। इसका तस्किर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, व आतैनाहु मिनल कुनूज़,
उस कारून को हमने बहुत से खजाने दे रखे थे, कंजुन का माना खजाना और कुनूज का माना बहुत से खजाने, हमने उसको बहुत से खजाने दे रखे थे, माँ इतने खजाने कि इन न मफातिहा हो, उन खजानों की चाबियाँ लतनु भारी पड़ती थी, वजनदार लगती थी, बिल उस्बति एक जमात को या बड़ी जमात को, उलिल कुव्वती ताकतवर ताकत वाली, यानी इसके पास में जो माल और दौलत था या दौलत थी और उसके जो खजाने थे और इसकी चाबियों को उठाने वाले बड़े बड़े पहलवान और बड़े बड़े ताकतवर लोग होते थे और इतनी चाबियां होती थी उसके खजाने की कि ये पहलवान और ताकतवर लोग भी इसको उठाने से थक जाए, इतनी तो चाबियां थी। तो खजाना और खजानों के अंदर में दौलत कितनी होगी। इद काल लहु कौमुहु ला तफरह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरिहीन। अब इसके बाद में ये जो किस्सा पेश आया था फिरौन के समंदर के अंदर में डूब जाने का, बनी इसराइल पार हो गए, किप्ती हलाक और बर्बाद हो गए, इसके बाद ये मूसा अलैहिस्सलाम के साथ था, मूसा अलैहिस्सलाम ने इसको ज़कात अदा करने के लिए हुक्म दिया तो इसने ज़कात देने से इनकार कर दिया और अपना साजो सामान और अपनी जायदाद और अपनी दौलत बड़ी जमात के साथ में लेकर के वो निकला लोगों को बताने के लिए। इद काल लहु कौमुहु, याद करो जबकि उस कारून को उसकी कौम ने कहा, ला तफरह इतराओ मत, तकब्बुर मत करो, इस जायदाद के ऊपर में घमंड मत करो, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरीहीन, बेशक अल्लाह तबारक व ताला इतराने वालों को पसंद फरमाते नहीं हैं। वब्तगी फीमा आताकल्लाहु दारल आखिरत वला तंस नसीबक मिनद दुनिया। वब्तगी फीमा आताकल्लाहु, जो कुछ भी अल्लाह तबारक व ताला ने तुझे दे रखा है, फीमा आताकल्लाहु, जो कुछ भी अल्लाह ताला ने तुझे दे रखा है, वब्तगी उससे तलाश करो, अद्दारल आखिरत आखिरत का घर तलाश करो। अल्लाह ताला ने माल दौलत जायदाद इज्जत माँ आता कर लो, जो कुछ भी दे रखा है उससे तुम आखिरत को कमाओ। वला तंसा नसीबक मिनत दुनिया, और तेरा हिस्सा जो दुनिया में से है इसको तू मत भूल। व अहसिन कमा अहसन अल्लाहु इलैका, और एहसान का जैसा कि अल्लाह ताला ने तेरे साथ में एहसान का मामला किया। वला तबगिल फसाद फिल अर्द, और ज़मीन के अंदर में फितना मत मचाओ, फसाद मत फैलाओ, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफ्सिदीन, बेशक अल्लाह तबारक व ताला मुफ्सिदीन से और फसाद मचाने वालों से मोहब्बत फरमाते नहीं हैं। एक बात लफ्ज़ फसाद के ऊपर में से अभी जहन के अंदर में आई, मामूली सी बात है, बयान कर देता हूँ कि एक है फसाद, फसाद ये अल्लाह ताला पसंद नहीं करता, अल्लाह ताला खुद मना करते हैं, वला तबगिल फसाद फिल अर्द, ज़मीन के अंदर में फसाद मत फैलाओ, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफ्सिदीन, बेशक अल्लाह तबारक व ताला फसाद मचाने वालों से मोहब्बत फरमाते नहीं है। एक है फसाद और दूसरा है जिहाद, एक फसाद है और दूसरा जिहाद है, दोनों के अंदर में फ़र्क ये है कि जिहाद तामीर के लिए है, आबादी के लिए है, तरक्की के लिए है, और ये जो फसाद होता है ये तखरीब के लिए है, वीरान करने के लिए है, घरों को मुल्क को शहरों को उजाड़ने के लिए, मिलकतों को जलाने के लिए ये फसाद होता है। आम तौर पर जब मुजाहिद होता है तो मुजाहिदीन के तर्जुमे के अंदर में ये लोग आतंकवादी करते हैं, मुजाहिद का तर्जुमा आतंकवाद का नहीं है, आतंकवाद का जो तर्जुमा है ये मुफ्सिदीन का है, मुजाहिदीन का तर्जुमा नहीं है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी लड़ाइयाँ लड़ी तो वो लड़ने के लिए लड़ाइयाँ नहीं लड़ी, असल मंसर मकसद जो है एलाए कलिमतुल्लाह है, ये जिहाद का मंसर मकसद है, किसी दिन तफसील से इस पर बात करेंगे।
قال اس نے کہا موسیٰ علیہ السلام نے اور موسیٰ علیہ السلام کے آدمیوں نے جب اس کو سمجھایا کہ بھئی اللہ تعالیٰ نے تجھ پر احسان کیا تو تو بھی لوگوں پر احسان کر، اللہ تعالیٰ نے مال دولت عزت دی آخرت کما اس کے ذریعہ سے، تو یہ کہنے لگا قال قارون نے کہا انما اوتیتہ علی علم عندی، تم یہ کہتے ہو کہ یہ مال دولت خزانے اللہ نے دیے، یہ تو میں نے کمائے، میرے علم سے کمائے، میرے ہنر سے کمائے، ایسے میں نے ایسے مجھے نہیں دیے گئے۔ قال قارون نے کہا انما اوتیتہ، یہ جو خزانے مجھے دیے گئے، علی علم عندی، میرے پاس میں جو علم ہے اس کی وجہ سے یہ سارے خزانے مجھ کو دیے گئے۔ اور بعض علماء کرام نے علم کا ترجمہ یہاں پر ہنر کا کیا ہوا ہے کہ میرے پاس میں ہنر ہے کمانے کا، اس ہنر کی وجہ سے یہ سارے خزانے جو میں نے کمائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یعلم ان اللہ قد ہلک من قبلہ من القرون من ہوا اشد منہ قوتا و اکثر جمعا، تکبر کے اندر میں، مال اور جائیداد کے تکبر کے اندر میں وہ کہنے لگا کہ جو کچھ بھی جائیداد اور خزانے میرے پاس میں ہیں میں نے اپنے ہنر سے حاصل کیے ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یعلم، اس کو معلوم نہیں، قارون کو معلوم نہیں، ان اللہ قد ہلک، قد اہلک، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہلاک کر چکا، من قبل ہی، اس سے پہلے، یعنی قارون سے پہلے، قارون جانتا نہیں کہ قارون سے پہلے بہت سے لوگوں کو، من القرون، بہت سی قوموں کو، بہت سی بستیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہلاک کر چکا ہے، قارون کو معلوم نہیں ہے۔ اور جن لوگوں کو اس سے پہلے ہلاک اور برباد کیا، تو من ہو اشد منہ قوتن و اکثر جمال، قارون کے مقابلے کے اندر میں وہ لوگ طاقت کے اعتبار سے بہت زیادہ مضبوط تھے، اور جمعیت کے اعتبار سے اور تعداد کے اعتبار سے، لوگوں کے اعتبار سے بڑی بڑی ان کی جماعتیں تھیں، بڑی بڑی ان کی قومیں تھیں، اس سے سخت اور طاقتور قوموں کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کو نہیں مانا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ہلاک اور برباد کر دیا۔ یہ قارون یہ جانتا نہیں ہے کہ تجھ سے بڑی بڑی قوموں کو اور طاقتور لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاک اور برباد کر دیا۔ ولا یسألو عن ذنوبہم المجرمون، اور گنہگاروں سے ان کے گناہوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا، گنہگار کو ایک گنہگار ہی ہے، اور شروع سے لے کر کے آخر تک، اوپر سے لے کر کے نیچے تک گنہگار ہی گنہگار ہے، کفر میں بھی ہے، شرک میں بھی ہے، کافر ہے، مرتد ہے، اللہ کی ذات کا انکار کرتا ہے، اللہ کی صفات کا انکار کرتا ہے، شرک کرتا ہے، دنیا بھر کے گناہوں کے اندر وہ مبتلا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے لیے تو جہنم ہے، اس کے گناہوں کے بارے میں کیا سوال کیا جائے گا۔ وَلَا يُسْأَلُ عَنْ ذُنُوبِهِمُ الْمُجْرِمُونَ فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ، قارون اپنی قوم کے سامنے نکلا، فِي زِينَتِهِ، اپنی زیب و زینت کے ساتھ، مال اور جائیداد اور اپنے خادم اور نوکر وغیرہ کے ساتھ میں نکلا۔ اس کو جب مال اور جائیداد کے ساتھ نکل کر بستی کے اندر میں سے گزرتا ہوا دیکھا، تو جو ظاہرداری والے لوگ تھے، مومن تو تھے لیکن ظاہرداری کی طرف ان کی توجہ اور ان کی نظر اٹھی تھی، وہ لوگ کہنے لگے قال الذین یریدون الحیات الدنیا، کہنے لگے وہ لوگ کہ جو دنیاوی زندگی کو چاہتے تھے، قارون کو اور اس کے خزانہ وغیرہ کو دیکھ کر کہنے لگے یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، تمنا کرنے لگے، تمنا، یا لیت، لیت تمنا کرنے کے لیے آتا ہے، یا لیت، کاش کہ ہمارے لیے مثل ما اوتی قارون ایسا ہی مال جائیداد دولت ہوتی، خزانے ہوتے جیسا کہ قارون کو دیا گیا، تمنا کرنے لگے، پھر کہنے لگے انہ لذو حق عظیم، یہ تو بڑے نصیب والا ہے، بڑی تقدیر والا ہے، پھر قارون کی طرف کہہ کر یہ لوگ کہنے لگے۔ ہر دور کے اندر میں
दोनों किस्म के लोग होते हैं, ज़ाहिरदारी वाले भी होते हैं और आखिरत और अल्लाह के ऊपर में ईमान लाने वाले भी होते हैं। وقال الذين اوتوا العلم वो लोग कहने लगे कि जिनको इल्म दिया गया यानी जो मोमिनीन थे वो कहने लगे वैलकुम उनको कहा कि जो कारून की दौलत को देख करके तमन्ना करते थे कि काश के हमारे पास में कारून जैसी दौलत और कारून जैसे खजाने होते, उनको ये ईमान वाले और अल्लाह वाले कहने लगे वैलकुम अफसोस है तुम्हारे लिए, हलाकत हो तुम्हारे लिए, सवाबुल्लाह खैरुन लिमन आमन व अमिल सालिहा वला युलक्काहा इल्ला सबिरून। सवाबुल्लाह अल्लाह का बदला, अल्लाह की तरफ से सवाब आखिरत के अंदर में जो मिलेगा ईमान की बुनियाद पर, आमल सालिहा की बुनियाद पर, खैरुन ये बेहतर है, लिमन आमन उस आदमी के लिए जो ईमान लावे व अमिल सालिहा और नेक अमल करें। तो दो चीज़ें हैं, ईमान और अमल सालेह, इसकी बुनियाद पर अल्लाह तबारक व ताला आखिरत के अंदर जो बदला देगा ये दुनिया की सारी नेमतें और सारी चीज़ें उसका मुकाबला कर सकती नहीं है। वला युलक्काहा इल्ला साबिरून और ये नसीब नहीं होती है ये चीज़ें मगर सब्र करने वालों को। अल्लाह पर ईमान लाना और नेक अमल करके उसके ऊपर में जमा रहना ये अल्लाह सब्र करने वालों को अल्लाह ताला नसीब फरमाते हैं। तो तफसीर के अंदर में लिखा है कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कारून से ज़कात का मुतालबा किया तो उसने इनकार कर दिया और ये सब डिंगे मारी कि ये तो मैंने अपने हुनर से कमाया है, मैंने अपने फ़न से कमाया है, तकब्बुर वगैरह करने लगा, इनकार कर दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़खसफना बिही व बिदारिही अल अर्द, फ़खसफना बिही उसको दशा दिया, व बिदारिही और उसके मकान को भी दशा दिया, फ़खसफना बिही व बिदारिही अल अर्द उसको और उसके मकान को ज़मीन के अंदर में अल्लाह तबारक व ताला ने दशा दिया। फ़मा कान लहू मिन फ़िअतिन यंसुरूनहू कोई भी जमात उसके पास में ऐसी नहीं थी या नहीं आई कि जो उसकी मदद करती। पूरा उसका बंगला जो था, महल जो था उसका, उसके महल के अंदर में जितने खजाने थे और जितना सोना चांदी जो भरा हुआ था सब के साथ अल्लाह तबारक व ताला ने ज़मीन के अंदर में उसको दशा दिया। फ़मा कान लहू मिन फ़िअतिन यंसुरूनहू मिन दूनिल्लाही, सो कारून के लिए कोई भी जमात नहीं हुई जो उसकी मदद करती, मिन दूनिल्लाही अल्लाह को छोड़कर, अल्लाह के अलावा, अल्लाह को तो मानता नहीं था, अल्लाह का इनकार कर दिया। वमा कान मिनल मुंतसिरीन और न वो मदद हासिल करने वालों में से था। गुज़श्ता कल जब कारून निकला था ज़ेबु ज़ीनत के साथ, खजानों के साथ, अपने खुद्दाम के साथ, तो जो ज़ाहिरदारी वाले जो लोग थे वो तमन्ना कर रहे थे कि हमको भी कारून जैसी दौलत मिलती और हमको भी कारून जैसे खजाने मिलते। जब ये ज़मीन के अंदर में दशा दिया गया तो दूसरे दिन सुबह में वो असबहल लदीना तमन्नो मकान हो बिल अमसी यकूल होना वही कान अल्लाह हो यब सुत रिज़्क लिमन यशाउ मिन इबादी व यक़दिर लौला अम्मन अल्लाहु अलैना लखसफ बिना वैकअन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून। गुज़श्ता कल कारून के खजाने को देख करके जो लोग तमन्ना करते थे कि काश के हमारे पास में कारून की दौलत होती, कारून के खजाने होते, उसको जब दशा दिया गया तो दूसरे दिन सुबह के अंदर में असबहल लदीना तमन्नौ मकानहु, दूसरे दिन सुबह की उन लोगों ने, जिन लोगों ने तमन्ना की थी मकान हो कारून की जगह की, कारून की दौलत की, कारून के मकाम की, जिन लोगों ने तमन्ना की थी बिल अमसी गुज़श्ता कल, यकूलूना वो आज कहते हैं वही कअन्नल्लाह यबसुतुर रिज़्क लिमन यशा अल्लाह तबारक व ताला जिनके लिए चाहते हैं उनके लिए रोज़ी को खोल देते हैं
من عباده اپنے بندوں میں سے, ویقدر اور جن کے لیے اللہ تبارک و تعالی چاہتے ہیں روزی کو تنگ کر دیتے ہیں. روزی کو دینا نہ دینا یہ اللہ کے قبضے قدرت کے اندر میں ہے. وسیع اور کشادہ روزی دینا یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور روزی کو تنگ کر دینا یہ بھی اللہ کے ہاتھ کے اندر میں ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگے, اللہ کا احسان ادا کرنے لگے کہ اچھا ہوا ہم کو اللہ نے قارون جیسی دولت نہیں دی, ہم کو قارون جیسے خزانے نہیں دیے. اگر ہم کو بھی دولت اور خزانے قارون جیسے دیے ہوئے ہوتے تو لخسف بنا, اللہ تعالیٰ ہم کو بھی زمین کے اندر میں قارون کے ساتھ ساتھ دسا دیتا. لولا امن اللہ علینا, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر احسان نہ کرتا. اب دیکھو کیا احسان, کس کو احسان مانتے ہیں؟ دولت کا نہ ملنا, خزانوں کا نہ ملنا, مال کا نہ ملنا, اور ایمان اور عمل صالح کا ملنا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان تھا. یہ کہتے کہ لولا امن اللہ علینا, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر احسان نہ فرماتا, یعنی اگر ایمان کی دولت سے نہ نوازتا, عمل صالح سے نہ نوازتا, اس کے بجائے اگر قارون کی طرح ہم کو مال دولت اور خزانہ دیتا تو کیا ہوتا؟ لخسف بنا, اللہ تعالیٰ ہم کو بھی زمین کے اندر میں دسا دیتا. ویکأنہ لا یفلح الکافرون, اس کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے. اور اللہ تعالیٰ کا یہ دستور اور نظام ہے کہ کافرین, اللہ کے وجود کا, اللہ کی ذات کا, اللہ کی صفات کا انکار کرنے والا آدمی کامیاب ہوتا نہیں ہے. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایمان اور عمل صالح کی بنیاد کے اوپر میں اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت کا گھر عطا فرماتے ہیں. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ, وہ آخرت کا گھر, نَجْعَلُهَا, ہم بناتے ہیں, متعین کرتے ہیں, مقرر کرتے ہیں, للذین, ان لوگوں کے لیے, لا یریدون علواً فی الارض ولا فسادا, ان لوگوں کے لیے کہ جو زمین کے اندر میں, دنیا کے اندر میں تکبر نہیں کرتے, اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھتے اور زمین کے اندر میں فساد نہیں پھیلاتے, ان کے لیے ہم آخرت کا گھر بناتے ہیں. والعاقبۃ للمتقین, اور عاقبت اور انجام یہ تو تقوی اختیار کرنے والوں ہی کے لیے ہوتا ہے. اس آیت کی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے کہ جنت کے اندر میں ادنا درجے کو جو جنت ملے گی, ادنا درجے کی جو جنت ملے گی وہ اپنی جنت کے اندر میں چلے, ایک کنارے سے لے کر دوسرے کنارے تک پہنچنے کے اندر میں اس کو 2000 سال لگ جائے, 2000 سال لگ جائے. یہ اتنی لمبی اور چوڑی ادنا درجے کے جنتی کو یہ جنت دی جائے گی. تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا, یہ ہے آخرت کا گھر, ہم دیتے ہیں ایسے لوگوں کو کہ جو بلندی نہیں چاہتے, زمین کے اندر میں تکبر نہیں کرتے, فساد نہیں پھیلاتے. والعاقبۃ للمتقین, اور آخرکار انجام کا, تقواہی کا انجام اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اچھا دیتے ہیں. من جاء بالحسنتی فلہ خیر منہا, جو بھی کوئی نیکی کا کام کر کے آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہتر بدلہ دے گا. ومن جاء بالسیئتی, اور جو برائی کرے گا, فلا یجزا الذین عملوا السیئات الا ما کانوا یعملون, تو ان کو سزا نہیں دی جائے گی, بدلہ نہیں دی جائے گی, مگر جتنا کہ وہ لوگ عمل کرتے تھے برائی کا اتنا ان کو بدلہ دیا جائے گا. یہ اس آیت کی تفسیر کے اندر میں یہ مفسرین نے جو باتیں لکھی تھی قرآن کی دوسری جگہ کے اندر میں سے آپ کو ترجمے کے ساتھ بیان کیا گیا. کم اہلکنا قبلہم من القرون, بہت سے بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا. یمسون فی مساکنہم, یہ مکہ کے مشرکین اور کفار ان کی بستیوں کے اندر میں چلتے پھرتے ہیں.
बेशक इसके अंदर में अलबत्ता बड़ी निशानियां हैं अकल वालों के लिए। वलौला कलिमतुन सबकत मिन रब्बिक, अगर कलीमा तेरे परवरदिगार की तरफ से सबकत न करता, यानी कोई कलाम और कोई बात अगर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से न कही गई होती, लकान लिजामा, तो हलाकत हो जाती, मुठभेड़ हो जाती, झगड़ा हो जाता, लड़ाई हो जाती। व अजलुम मुसम्मा, अगर वक्त मुतय्यन न होता। इसको समझने से पहले एक दो बातें समझना ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि मक्का के मुशरिकीन और कुफ्फार ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान कर दिया था, मजाक उड़ाना, इस्तेहजा करना, ठट्ठा उड़ाना। तो अल्लाह तबारक व ताला ने अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किस्से बयान फरमाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान और तसल्ली दिलाई कि तो नबियों के साथ में ऐसा ही मामला होता है, नबियों को ऐसे ही सताया जाता है। कितने अम्बिया अलैहिस्सलाम को उनकी कौमों ने कत्ल भी कर डाला, फिर ऐसा होता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये लोग जब झुठलाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने झुठलाया, मक्का के मुशरिकीन ने, कुफार ने, यहूद ने, नसारा ने, मजूस ने, मुशरिकीन ने, इन्होंने झुठलाया, तो जिस तरीके से अल्लाह तबारक व ताला ने अगली कौमों को और उम्मतों को हलाक और बर्बाद कर दिया, तो इनको क्यों हलाक और बर्बाद नहीं करता अल्लाह तबारक व ताला? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झुठलाने वालों को अल्लाह तबारक व ताला हलाक और बर्बाद क्यों नहीं करता है? इसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि वलौला कलिमतुन सबकत मिन रब्बिका लकान लिजामा, अल्लाह की तरफ से एक बात कही गई है, एक कलिमा कहा गया है, अगर ये अल्लाह की तरफ से ये कलिमा न कहा गया होता, ये बात न कही गई होती, तो अल्लाह तबारक व ताला अगली उम्मतों की तरह मक्का के मुशरिकीन और कुफार, मजूस, यहूद, नसरा वगैरह को अल्लाह ताला हलाक और बर्बाद कर देता। एक बात। अब वलौला कलिमतुन सबकत, कौन सा कलिमा है, कौन सी बात है कि जो अल्लाह तबारक व ताला ने बयान फरमाई पहले, इसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला नाफरमान कौमों को हलाक और बर्बाद नहीं करता? और आज भी एक सवाल पैदा होता है मौजूदा ज़माने के हालात को देखकर, खास करके हमारे यहाँ हिंदुस्तान के अंदर में भी मौजूदा ज़माने के हालात को देखकर हम ये कहते हैं कि अल्लाह का अज़ाब क्यों नहीं आता, अल्लाह की पकड़ क्यों नहीं आती। अब ये एकदम से यूँ समझा कि तमन्ना लेकर के बैठे हुए होते हैं, ये फसाद हुआ, वो फसाद हुआ, मुस्लिमों का ये नुकसान हुआ, मुस्लिमों का ये हुआ, वो हुआ, अब अल्लाह का अदब आएगा, अब अल्लाह का अदब आएगा। नहीं आता है अल्लाह का अदब, अल्लाह का अदब नहीं आता। नहीं, कहाँ अल्लाह का अदब आता है? अगर एक अल्लाह का अदब आ जाए तो सारी दुनिया ठंडी पड़ जाएगी, एक जगह के अंदर में आ जाएगा, तो नहीं आता और नहीं आएगा, अदब आता नहीं और आएगा भी नहीं। अब इसकी तफसीर जब सुनोगे तो समझ में आएगा कि अल्लाह का अदब क्यों नहीं आता और अल्लाह का अदब क्यों नहीं आएगा, आता भी नहीं और आएगा भी नहीं। अब सुनो, लौला कलिमतुन सबकत मिन रब्बिक, अगर तेरे परवरदिगार की तरफ से ये बात पहले कही न गई होती। इसके अंदर में उलमाए किराम ने अलग अलग बातें लिखी है, कौन सी बात है, कौन सा कलाम है, कौन सा कलीमा है जो अल्लाह तबारक व ताला ने पहले कह दिया, इसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला अज़ाब को उतारता नहीं है, कौन सी बात है? अलग अलग बातें उलमा ने और मुफस्सिरीन ने लिखी है। एक बात तो ये लिखी है कि मा कानल्लाहु लियुअद्दिबहुम व अंत फीहिम व मा कानल्लाहु मुअद्दिबहुम व हुम यस्तग़फिरून, ये है कलीमा, ये है कलाम और ये है बात। अल्लाह तबारक व ताला ने ये बात बयान फरमा दी है। क्या बयान फरमा दी? मा कानल्लाहु लियुअद्दिबहुम, अल्लाह ताला की शान ये नहीं है कि अल्लाह तबारक व ताला उनको अजाब दे। किनको? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुशरिकीन और कुफार, यहूद और नसारा थे, उनको मा कानल्लाहु लियुअद्दिबहुम, अल्लाह की ये शान नहीं है
کہ ان کو اللہ تبارک و تعالی عذاب دے. وانت فیہم, وانت فیہم اس حالت کے اندر میں کہ تم موجود ہو. کون موجود ہے؟ اللہ کے نبی موجود ہے. ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, آپ کے ہوتے ہوئے اللہ کی شان یہ نہیں ہے کہ عذاب دے. اب اس پر اگلی امتوں کے اوپر میں جو عذاب آئے اس کے اندر میں غور و فکر کرو. آج تک پورے قرآن پاک کے اندر میں پہلے سے لے کر کے آخر تک جتنے بھی قومیں آئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان قوموں کو ہلاک اور برباد کیا, ایک نبی ہلاک ہوا؟ کسی بھی قصے کے اندر میں یہ ہے کہ نبی کو یہ نقصان ہوا, نبی بس گئے اور ان کی قوم کو اللہ نے ہلاک اور برباد کر دیا؟ نبی کی موجودگی کے اندر میں کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نہیں آتا. قوم لوط یہ جو فرشتے گئے تھے عذاب لے کر کے, اور پھر ابراہیم علیہ السلام کے یہاں پہلے ملنے کے لیے گئے کہ ہم تو عذاب لے کر کے آئے ہیں, تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ وہاں تو اللہ کا نیک بندہ بھی ہے, لوط بھی ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہاں ہم کو معلوم ہے. تو صبح ہوتے ہوتے, صبح ہونے سے پہلے ان فرشتوں نے لوط علیہ السلام کو اور ان کے جو ماننے والے تھے ایمان والے ان کو کہا کہ نکل پڑو, اب ان کی ان تمہاری نافرمان قوم کے اوپر میں جو حل وہ عذاب آنے کی بالکل قریبی کر تیاری ہے, نکال دیا. پھر اس کے بعد میں اللہ کا عذاب آیا. تو نبی کی موجودگی کے اندر میں اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آتا. ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون. اگر ایمان والے اگر استغفار کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرتے ہیں, استغفار کی تفصیل پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ صرف زبان سے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ بولنا نہیں ہے, توبہ کے ساتھ یعنی حقوق کی ادائیگی کے ساتھ, گناہ صغیرہ سے بچتے ہوئے, گناہ کبیرہ سے بچتے ہوئے اور حقوق العباد کی ادائیگی کے ساتھ میں آدمی گناہوں کو چھوڑے, یہ ہے استغفار. اس کے ہوتے ہوئے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب آتا نہیں ہے. اس لیے بیچ میں جب حالات بہت خراب تھے اور کورونا کی یہ وہ وغیرہ سب لہر چلتی تھی, تو حضرت مفتی احمد صاحب خانپوری دامت برکاتہم کی طرف سے ایک میسیج آیا تھا کہ ہر آدمی روزانہ 3000 مرتبہ استغفار پڑھے اور جمع کے سیگے کے ساتھ. جمع کے سیگے کے ساتھ یعنی ایک تو ہے میں استغفار کرتا ہوں استغفر اللہ استغفر اللہ, یہ واحد کا سیگا ہوا, میں اکیلا. نستغفر اللہ یعنی ہم تمام اللہ سے معافی مانگتے ہیں, تمام اللہ سے توبہ کرتے ہیں. نستغفر اللہ جمع کے سیگے کے ساتھ 3000 مرتبہ جو ہے پڑھنے کے لیے حضرت کی طرف سے آڈیو میسج سوشل میڈیا کے اوپر میں ڈالا گیا تھا. اس کی بنیاد بھی یہی تھی کہ آدمی اگر استغفار کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نہیں آتا. تو اگر یہ بات نہ ہوتی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا؟ مکہ کے مشرکین اور کفار کے اوپر میں اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب نازل فرماتا. ایک بات. دوسری بات, ولولا کلمۃ سبقت من ربک لکان لزاما واجل مسمی. اجل مسمی وقت مقرر, متعین وقت, کسی کی زندگی کا وقت متعین, کسی کی ہلاکت کا وقت متعین, مقرر پیدائش کا وقت مقرر, کمانے کا وقت مقرر, کیا کمائے گا مقرر, سارا مقرر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں. یہ جو کافرین اور مشرکین ہیں ان پر عذاب اتارنے کا وقت بھی مقرر ہے. وہ اجل مسمی, اجل مسمی. تو دو باتیں ہوئی, ولولا کلمۃ سبقت من ربک, تیرے پروردگار کی طرف سے وہ کلمہ پہلے سے بیان نہ کیا گیا ہوتا, وہ اجل مسمی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سزا دینے کا وقت مقرر نہ ہوتا, تو لکان لزاما, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کو پکڑاتی مکہ کے مشرکین اور کفار کو. تیسری بات, اس آیت کی تفسیر کے اندر میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مخلوق پیدا کی ہے, یہ مخلوق اس لیے پیدا نہیں کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عذاب دے وے. مخلوق اللہ تعالیٰ نے اس لیے پیدا نہیں کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مخلوق کو عذاب دے وے, چاہے ایمان والا ہو, کافر ہو, یہودی ہو, نصرانی ہو, مجوسی ہو, دہریہ ہو,
यानी अल्लाह के वजूद का इनकार करने वाला, इसको भी अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया के अंदर में इसलिए नहीं पैदा किया कि उसको अल्लाह तबारक व ताला अज़ाब दे। उलमा ने अजीब व गरीब बात लिखी हुई है कि हर इंसान को अल्लाह तबारक व ताला उसकी तमन्ना के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की और ज़िंदगी गुजारने की मोहलत देता है, डील देता है। काफिर को कुफ्र के साथ, मुशरिक को शिर्क के साथ, यहूदी को यहूदियत के साथ, नसरानी को नसरानियत के साथ, और कोई दहरिया है तो अल्लाह तबारक व ताला की दात और सिफात के इनकार के साथ में भी अल्लाह तबारक व ताला उसकी तमन्ना को पूरी फरमाते हैं। एक तरफ अल्लाह तबारक व ताला अपने रहमान और अपने रहीम होने का मुजाहरा फरमाना चाहते हैं, जाहिर करना चाहते हैं कि कितना बड़ा रहमान है, कितना बड़ा रहीम है कि पैदा होने से लेकर के आज तक अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करने के बाद अल्लाह का इनकार करता है, अल्लाह की ज़ात का इनकार करता है, अल्लाह की सिफात का इनकार करता है, लेकिन आज तक अल्लाह तबारक व ताला ने उनके लिए नेमतों को बंद नहीं किया। ऐसा सुना कभी कि काफिरों के लिए, यहूद के लिए, नसारा के लिए अल्लाह ने पानी बरसाना बंद कर दिया, बारिश बंद हो गई नसारा के लिए, काफिरों के लिए, मुशरिकिन के लिए हवा बंद कर दी, गिजा बंद कर दी? नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला तो अपने रहमानियत का और रहीमियत का मुजाहरा अल्लाह तबारक व ताला करना चाहते हैं, इसलिए अल्लाह तबारक व ताला इन काफिरों और मुशरिकों के ऊपर में अदाब उतारते नहीं हैं। और बात उलमाए किराम ने लिखी है कि अगर अल्लाह तबारक व ताला इन काफिरों को और इन मुशरिकों को दुनिया के अंदर में उनकी इस्तेज़ा, मजाक, मुसलमानों के साथ में ठट्ठा करना और उनको सताना वगैरह का अगर बदला दुनिया के अंदर में लेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा ये आदमी मर जाएगा तो उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। अल्लाह तबारक व ताला डील देता है और अल्लाह तबारक व ताला अबदुल आबाद का उसको सज़ा और उसको जहन्नम में डालना चाहता है, इसलिए दुनिया के अंदर में ऐसे काफिरों और मुशरिकों को अल्लाह तबारक व ताला सज़ा नहीं देता है ताकि आखिरत के अंदर में जो है अबदुल आबाद तक उसको जहन्नम में डालकर अल्लाह तबारक व ताला उसको अदाब देवे। तो इन आयात के अंदर में अगली उम्मतों के किस्से बयान करने के बाद, इस उम्मत का भी हाल बयान करने के बाद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व ताला ने हुक्म दिया कि अब तुम्हारा काम क्या है। मक्का के मुशरिकीन कुफ्फार मानते नहीं, सताते हैं, इनकार करते हैं, तुम्हारा काम क्या है? फसबिर अला मा यकूलूना वसब्बिह बिहम्द रब्बिका क़ब्ल तुलूइश शम्सि व क़ब्ल ग़ुरूबिहा व मिन आनाइल लैल फसब्बिह व अत्राफ़न नहारी लअल्लक तरदा वला तमुद्दन ऐनैका इला मा मत्तअना बिही अज़्वाजन मिनहुम ज़हरतल हयातिद दुनिया लिनफ्तिनहुम फी वरिज़्क़ु रब्बिका खैरुन वअबका। आपको क्या करना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या करना है? अल्लाह तबारक व ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दो तीन बातें करने के लिए अल्लाह ने हुक्म दिया। नबी को हुक्म देना दरअसल उम्मत को हुक्म देना है। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं फरमाते कि तुम ये करो ये करो ये करो, अल्लाह ताला हमको फरमाते हैं कि तुम करो। नबी को करने के लिए जो हुक्म दिया जाता है गोया के उम्मत को हुक्म दिया जाता है। क्या हुक्म दिया अल्लाह ताला ने नबी को? फसबिर, सब्र करो, अलामा यकूलूना, उन बातों के ऊपर में जो ये मक्का के मुशरिकीन और कुफ्फार कहते रहते हैं, वसब्बिह और तस्बीह पढ़ो, बिहम्दि रब्बिक अपने परवरदिगार के हमद की तस्बीह पढ़ो, क़ब्ल तुलूइश शम्सि सूरज के तुलु होने से पहले, सूरज के तुलु होने से पहले, व क़ब्ल ग़ुरूबिहा और सूरज के ग़ुरूब होने से पहले। देखो कुरान पाक का बयान करने का अंदाज देखो, वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक अपने परवरदिगार के हमद की तस्बीह पढ़ो, क़ब्ल तुलूइश शम्सि सूरज के तुलु होने से पहले, व क़ब्ल ग़ुरूबिहा और सूरज के ग़ुरूब होने से पहले। तस्बीह से मकसद
और तस्बीह से मुराद यहाँ पर नमाज है, इसलिए कि सब्र के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ तस्बीह को जिक्र फरमाया। फसबिर अला मा यकूलूना, सब्र करो ये जो खुद भी मक्का के मुशरिकीन और कुफ्फार कहते हैं, इस पर सब्र करो। वसब्बिह, और तस्बीह पढ़ो अपने रब के, हमद की तस्बीह पढ़ो। नमाज के अंदर में तस्बीह तस्बीह है, अपने रब का नाम ही नाम है। अल्लाह अकबर से लेकर के अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह तक पूरा अल्लाह ही का जिक्र है, तो इससे मुराद नमाज है, यानी नमाज पढ़ो। कुरान पाक ने इन दो चीज़ों को जगह जगह साथ में जिक्र किया, सब्र को और नमाज को। और अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि अगर अल्लाह ताला की मदद चाहिए तो मदद हासिल करो सब्र के ज़रिया से और नमाज के ज़रिया से। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, ए ईमान वालों अल्लाह की मदद हासिल करो सब्र और नमाज के ज़रिया से। तो सब्बिह बिहम्द रब्बिक, यानी नमाज पढ़ो। कबल तुलू शम्सी, सूरज के तुलू होने से पहले कौन सी नमाज हुई? ले है? सूरज के तुलू होने से पहले कौन सी नमाज हुई? फजर की। फजर की हुई नहीं। वो कबल गुरुबिहा, और सूरज के गुरुब होने से पहले कौन सी नमाज हुई? असर की नमाज हुई। असर की नमाज हुई नहीं। वमिन आना इल्लैली, और रात की घड़ियों में फसब्बिह, नमाज पढ़ो तस्बीह पढ़ो। तो रात की घड़ियों के अंदर में दो नमाज हो गई। रात में कितनी नमाज है? मगरिब और ईशा। और फजर की? फजर की नमाज रात में नहीं है, फजर की नमाज दिन में है। शरई दिन है, शरई शरीयत के अतबार से दिन कब शुरू होता है? सुबह सादिक से। रोज़ा कब बंद करते हैं? सुबह सादिक से पहले। सुबह सादिक से पहले, सुबह सादिक से लेकर सूरज के डूबने तक ये दिन है। और इसी को रोज़े के अंदर में खाने पीने से अल्लाह तबारक व ताला ने मना फरमाया। तो फजर की नमाज रात में नहीं है, फजर की नमाज किस में है? दिन के अंदर में है, ठीक है। और असर की नमाज भी दिन में। वमिन आना इल्लैली, रात की घड़ियों के अंदर में, रात की घड़ियों में कौन सी नमाजें बाकी रही? मगरिब की और ईशा की, चार नमाजें हो गई। कौन सी नमाज बाकी रही अभी? जहर की। व अतराफ़ नहारी, व अतराफ़ नहारी, दिन के हिस्सों में, दिन के टुकड़ों में। देखें ये शरई दिन जो है, शरई दिन शरीयत के अतबार से दिन किसको कहते हैं? सुबह सादिक से लेकर गुरुबे आफ्ताब तक, सूरज डूब जाता है सुबह सादिक से लेकर, ये शरई दिन है। निसफ नहार, आधा दिन, जिसको हम बोर्ड के ऊपर में या ये ब्लैक ये टाइम टेबल के ऊपर में जवाल लिखा जाता है, जवाल, ये जवाल नहीं है, ये निसफ नहार है। निसफ नहार का मतलब क्या? कि दिन बिल्कुल बीच के अंदर में आ गया। आप देखें सुबह सादिक का वक्त देखें, गुरुब आफ्ताब का वक्त देखें, सूरज के डूबने का वक्त देखें, बीच का सेंटर निकालें तो ये आएगा जवाल का वक्त। इसको जवाल जो कहते हैं, जवाल नहीं है, ये निसफ नहार है, यानी दिन आधा हो गया। दिन आधा होने के बाद एक एक हिस्सा ख़त्म हो गया। सुबह सादिक से लेकर के इस्तिवाए शम्स का जो वक्त था, ये सूरज निकल करके आया, यहाँ मशरिक से आया, इस तरीके से बीच के अंदर में आया, सुबह सादिक से लेकर के यहाँ तक, इस वक्त के अंदर में नमाज पढ़ना मना है। इस्तिवाए शम्स जिसको कहते हैं, यानी सूरज जो है बिल्कुल बीच के अंदर में आ जाता है, उस वक्त के अंदर में नमाज पढ़ना मना है। तो लिखा हुआ होता है बोर्ड के ऊपर में कि जवाल न समय नमाज पढ़ी नहीं, ऐसा लिखा हुआ आता है, ये है इस्तिवाए शम्स। तो दिन का ये हिस्सा हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद में ये ढलना शुरू होगा, इसी को जवाल कहते हैं। जवाल का माना ढलना, ये तो ढलता रहता है। कहाँ तक ढलता रहता है? गुरु होने तक ढलता रहता है। लेकिन जवाल से मुराद ये जो बीच का जो वक्त है नी, अतराफ नहारी, आधा हिस्सा इधर चला गया दिन का, आधा हिस्सा भी बाकी है। इस पहले वाले हिस्से के ख़त्म होने के बाद दिन का जो दूसरा आधा हिस्सा शुरू होता है, उसके अंदर में नमाज पढ़ने के अल्लाह ने हुक्म दिया, और इससे मुराद जो है वो जोहर की नमाज है। ये है पांच नमाजें अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र फरमाई। लअल्लक तरदा, अल्लाह ताला
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं कि ऐसा करो, सब्र करो और पांचों नमाजों का एहतमाम करो, पाबंदी से पढ़ो, लअल्लक तरदा, आप राजी हो जाएंगे, आप खुश हो जाएंगे। यानी सब्र करने पर और नमाज पढ़ने पर अल्लाह तबारक व ताला आखिरत के अंदर जो बदला देगा वो इतना बड़ा बदला देगा, बेहिसाब बदला देगा कि आप राजी हो जाएंगे, लअल्लक तरदा, आप खुश हो जाएंगे। इन्नमा युवफ़स्साबिरूना अजरहुम बगैर हिसाब, सब्र करने वालों को अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से जो बदला दिया जाता है वो बिला हिसाब अल्लाह की तरफ से बदला दिया जाता है। तो एक हुक्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ सब्र करने का, दूसरा हुक्म हुआ नमाज पढ़ने का, और तीसरा हुक्म ये है कि वला तमद्दन आइनैका, अपनी दोनों निगाहों को उठा करके मत देखो, इला मा मत्ताना बिही अज़वाजन मिन्हुम, उनमें से यानी यहूद नसारा मुशरिकीन काफिर में से अलग अलग किस्म के लोगों को जो कुछ भी हमने दे रखा है, माल सामान औरतें जायदाद मिलकत ज़हरतुल हयाती दुनिया, ये दुनियावी ज़िंदगी की रौनक है, दुनियावी ज़िंदगी की चमक है, ये बाकी रहने वाली नहीं है। लिनफ्तनियहुम फी, ये हमने उनको इसलिए दे रखा है ताकि हम उनको आजमाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उलमा और मुफस्सिरीन ने लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी दुनियादारों की तरफ देखते नहीं थे, यानी हिर्स की लालच से, तमन्ना की लालच से देखते नहीं थे कि फलाने इतना मालदार, फलाने के पास में इतनी गाड़ियाँ और फलाने की इतनी बिल्डिंगें और फलाने की इतनी तिजारतें और न मालूम उसके लिए क्या क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र उठा करके भी देखते नहीं थे। गोया अल्लाह तबारक व ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म देकर हमें और आपको अल्लाह तबारक व ताला नसीहत फरमाते हैं, वला तमुद्दन्ना आइनैका, अपनी निगाहों को उठा करके मत देखो, इला मा मत्ताना बिही, उन चीज़ों की तरफ जो हमने उनको फ़ायदा उठाने के लिए दे रखा है, अज़वाज मिनहुम, उनमें से बहुत से लोगों को, ज़हरतुल हयाती दुनिया, ये दुनियावी ज़िंदगी की रौनक और चमक है, ये इसलिए दी है, लिनफ्तनियहुम फी, ताकि हम उनको दुनिया के अंदर में आजमावें। व रिज़्क रब्बिका खैरुन व अबका, और तेरे परवरदिगार की रोज़ी खैरुन बेहतर है, व अबका और हमेशा बाकी रहने वाली है। तो गोया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व ताला ने तसल्ली दी कि काफिरीन और मुशरिकीन यहूद और नसारा और मजूस की इस्तेज़ा और ठट्टे से डरने की घबराने की ज़रूरत नहीं है, नबियों के साथ में ऐसा ही मामला होता रहता है। इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह ताहा के अंदर में अम्बिया अलैहिस्सलाम का भी तस्किरा फरमाया आपको तसल्ली देने के लिए, और आखिर के अंदर में अल्लाह तबारक व ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म देते हैं कि वअमुर अहलक बिस्सलात वस्तबिर अलैहा, वअमुर अहलक, अपने घर वालों को हुक्म दो नमाज पढ़ने का, वस्तबिर अलैहा, और नमाज के ऊपर में जमे रहो, ला नसअलुक रिज़्का, हम तुमसे रोज़ी कमवाना नहीं चाहते, नहनु नरज़ुकु, हम तुमको रोज़ी देते हैं, वल आक़िबतु लित्तक़्वा, और अंजाम तकवा इत्ता करने वालों के लिए होता है, ये यहाँ से बात है। वअमुर अहलक बिस्सलात वस्तबिर अलैहा से बाकी कल आइंदा कर इंशाल्लाह आगे बयान करके तफसील पूरी करेंगे।